फोटो दे दो ना। दांतों में क्या है ये? माशाल्लाह सिद्दीकी कैटल यार वो लाल भी ब्राह्मण। दांतों में क्या है ये? 8 दांत। लिया था। हाँ मैंने देखा है इसको 2 साल पहले भी देखा है। फोटो दे दो ना। अच्छा हवा रुक गई आपकी। अभी दांतों में क्या हो रहा है? दांतों में पूरा चार ही है। जो हमारा माल उतरा था पानी तो हम लोग को वैसे वो दे रहे हैं, ठीक है, क्योंकि ये तो पानी हमके पास सारा है। टैंकर आ रहे हैं पानी के लिए, टैंकर। अभी आज ही पूछा मैंने हमारे सामने थोड़ा इसको बनाओ। है भी है वो है
आपको भी पता है सपने लगा रहा अभी तो तीसरा फॉर्म भी देना पड़ेगा आप लोग को बुलाई हुई 2 तो भरे हैं दिखा जब माशाल्लाह से इस बार हमारा माल यहाँ आ गया लेकिन अपना फार्म भरा हुआ है 2-3 जानवरों के अलावा जगह नहीं है मेरे पास वहाँ पंजाब में आता है सर एल्पिनो सूरजमुखी है लाल लाल थी उसकी भी लाल थी मैंने बेचा था वो यहीं पे ही किसी फार्म अच्छी वाली भाई बहुत प्यारा WhatsApp करता हूँ किराना था दे